ओपन gangnam style। यार ओ यार वो ना फ्लू हुआ था रात को ना, पता ही नहीं चला मुझे। मेरी देखो देखो वो आ गया। भाई क्या कर रहे हो यार आप? ये क्या किया आपने? पागल हो आप? छीन फेंकी जा रहे हो? तमीज नहीं है यार आपको? तबीयत नहीं ठीक यार। तबीयत नहीं ठीक यार, आप घर में क्या किया तुमने? यार ना फ्लू आया हुआ था, पता ही नहीं चला मुझे। ओए पागलो क्या हो गया? मजाक कर रहे थे पानी। ओए पानी, ओए पानी फेंका मुझे, मजाक कर रहे थे। पानी कैमरा लगा छोटा सा पानी है, मुझे देखो पानी साफ पानी है। हाँ पानी क्लिप बनाया छोटा सा। अरे पानी है ये देख लो, पानी है ये देखो। मजाक कर रहे थे मैंने, कैमरा लगा हुआ। हाँ हाँ पानी है। देखो देखो वो आ गया। ये क्या हुआ, कैसे हुआ? तबीयत बहुत खराब हो रही है आज। क्या होगा? देखा आपने लापरवाही का नतीजा है। क्या लगाया तुमने? ऐसे क्या हो गया? साफ करो इसको। मैंने नहीं किया कुछ भी। क्या लगाया? साफ कर ये दो। गंदा। यार सारा ये आपके लग गया। ओहो क्या हो गया? टच तो ना करें। ये साफ करना। मेरी तबीयत नहीं ठीक थी, वो हो गया। क्या हो गया? थोड़ा यार साफ को करा देना यार। किधर से साफ कर दो? देख ओए मेरे मजाक करो, मजाक करो। किधर कैमरा लग गया? इधर लगा कैमरा। की बात कर रहे हो? किधर लगा कैमरा? हमें पानी क्लिप बना रहे हैं। बताओ सही यार, आप बिना यार स्टार्टिंग में आपने आते पानी फेंका। ये पानी है, ये पानी यार एक पानी फेंका। मजाक करे यार। किधर सुकून से बैठे से ऐसी तो तुम पीछे आ जाते पानी फेंका है। पानी मजाक करे, छोटा सा फनी क्लिप बनाया यूट्यूब चढ़े चढ़ने का। वो हाथ ला दो कैमरे से। मजाक की तरह यार। नाक तो साफ कराना है। क्या लगाया आपने? यार फ्लू आया हुआ था। खराब कर दी। अच्छा भला मैं जा रहा था। क्या हो गया? कपड़े का खराब हो गया, नाक साफ करा दो यार। क्या लगाया? खाना पागल तो नहीं है यार? ओ मेरी मजाक, अब भाई मजाक करे थे। कैमरा लगा, मजाक कर रहा था। क्या हो गया? पानी है यार ये देखो।